13 and slok 35 to 37. So now we just start with some bhajan. Shuddha bhakata charana renu bhajanayonu kula Shuddha bhakata charana renu bhajanayonu kula Bhakata seva parama siddhi premalati karmula Shuddha bhakata charana renu bhajanayonu kula Madhavatiti bhakti janani jetane palana kori Krishna basati basati boli paramayadore boli Shuddha bhakata charana renu Ajanayonu kula Gaurayamar jesabasthane Karal bhamanarange Sesabasthano herivoyami Pranayi bhakata sange Ridanga bhadda sunite mana Abhasara sada jate Gaura bhita kirtana suni Anande hidaya nache Jugala murti dekhiya mora Paramayananda haya Prasada seva korite hai Sakala prapancha jaya Yedina grihe bhajana dekhi Grihete golaka bhaya Charana sidhu dekhiya ganga Sukha sasima paya Tulasi dekhi juraya prana Madhavata sani jani Gaura priya sako sevane Jivana sarthaka mani Bhakti binat Krishna bhajane Anukula paya jaha Proti divase parama sukhe Shikar karayata Shuddha bhakata charana renu bhajanayonu kula Shuddha bhakata charana renu bhajanayonu kula bhakata seva parama siddhi premalati karmula Shuddha bhakata paja Shuddha bhakata charana renu bhajanayonu kula bhakata seva parama siddhi premalati karmula Shuddha bhakata charana renu
Ayanayo Nukula Suddha Bhakata Charanarenu Ayanayo Nukula Suddha Bhakata Charanarenu Ajanayo Nukula Suddha Bhakata Charanarenu Ajanayo Nukula Bhakata Seva Paramasiddhi Vimalati Karumula Suddha Bhakata Charanarenu Ajanayo Nukula Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Adaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Radha Madhava Radha Madhava Sri Radhe Jaya Gauranitai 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 Jaya Gauranitai Jaya Jaya Prabhupada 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 Gurudev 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 जय राधा माधव अक्षस की बिंदा की जय लड्डू गोपाल की जय गौ निताई की जय जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा मैया की जय नरसिंह देव भगवान की जय जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की जय श्रील गुरुदेव की जय निताई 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 गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल ओम अज्ञान तिमिरांजस ज्ञानांजना शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः श्री चैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपकदामयं ददाति सा पदांतिकं वंदेहं श्रीगुरु श्रीजितपदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवांश श्रीरूपं साग्रजातां सहगणनिता विशाखानितांश हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिकाकांत राधाकांत नमस्तुते तप्ता कंचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी विशभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये वाञ्छा कल्पतरुभिः कृपा सिन्धुभ्यो वच पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तवृन्द हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे नारायणं नमस्कृतं नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जय उदीरयेत् नष्टप्रायसवद्देशु नित्यं भागवत सेवया भगवतीरुत्तम श्लोके भक्ति भवती मयि स्तुति ॐ नमः भगवते वासुदेवाय ॐ नमः भगवते वासुदेवाय ओम नमः भगवते वासुदेव नमो विष्णु पादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले धीमते भक्ति वेदांत स्वामिनीति नामिने नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे जय श्रील प्रभुपाद की जय।
हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। तो आज श्रीमद् भागवतम टुडे श्रीमद् भागवतम कैंटो वन वर्स नंबर 13 सॉरी चैप्टर 13 वर्स नंबर 35 to 37 इज द टाइटल इज धृतराष्ट्र क्विट्स होम। हरे कृष्णा। प्रभु जी, इज इट इंग्लिश और हिंदी और हिंदी इंग्लिश मिक्स और व्हाट इज द लैंग्वेज? हरे कृष्ण प्रभु जी, वी कैन गो फॉर हिंदी इंग्लिश मिक्स बिकॉज वी हैव डिवोटीज फ्रॉम ऑल ओवर इंडिया, सम डिवोटीज अंडरस्टैंड, या सो बेटर इफ यू मिक्स। हिंदी इज नॉट गुड बट स्टिल आई विल ट्राई बाय योर मर्सी, ऑल ऑफ योर मर्सीज। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। Yes. So today we just discuss about this. The Dhritarashtra's quid form. And you can, if you want, you can share the verse, or everybody is having. Hare Krishna Prabhuji. Actually, I am from mobile, so I will try to share my screen. Okay, I am just no problem. I am just sharing. Hare Krishna. Suta uvacha kripaya sneha vaiklabhat suta viraha karsitaha atme saram achakthana na pratta आति पिता श्री जस्ट अ मिनट हरे कृष्ण श्रीसूत उवाच कृपया स्नेह वैक्लव्यात् सूत वीरः कर्षितः आद्मेश्वरम् अचकसाना न प्रत्याहति पीडः। हरे कृष्ण। एनीबडी वांट टू रिसाइट? कैन रिसाइट? कोई रिसाइट करना चाहता है? सूत उवाच। Yes, Mataji, go ahead. You can recite, Prabhuji. Yes, with him. No, Mataji, you can go ahead. I will recite after you. Suta uvacha kripaya sneha vaiklavyat suto viraha karshitaha atmeshwaram achaksano na pratyahati pidattiha. Yes, other devotees. सूत उवाच कृपया स्नेह वैकल्यवात् सूत विरहः आत्मेश्वरम् अचाशानो न प्रत्याहितो पिदातिः। हरे कृष्ण। ओके। हरे कृष्ण। अदर डिवोटीज। हरे कृष्ण प्रभुजी। हरे कृष्ण। सूत उवाच कृपया स्नेह वैकल्यात् सूत विरह कर्षितः आत्मविश्वरम् च आचक्षनो न प्रतिहाति पिदतितः। ओके। हरे कृष्ण। थैंक यू। सो सूत उवाच, सूत गोस्वामी सेड कृपया आउट ऑफ फुल कंपैशन स्नेह वैक्लव्यात् मेंटल डी अरेंजमेंट ड्यू टू प्रोफाउंड अफेक्शन सुतः संजय विरह अर्चितः
Distress by separation. Atma Ishwaram, his master. Akarsanaha, having not seen, no, didn't. Prataha replied, Vati Pidataha, being too aggrieved. So translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Sudha Goswami said, because of compassion and mental agitation, Sanjaya, not having seen his own master, Dhritarashtra was aggrieved and could not properly reply to Maharaj Yudhishthira. So purport, anybody would like to read the purport? Hare Krishna Maharaj. Tatparya koi. Hare Krishna Prabhuji, Dandavat Pranam. Yes. Sanjaya was the personal assistant of Maharaj Dhritarashtra for a very long time, and thus he had the opportunity to study the life of Dhritarashtra. And when he saw at last that Dhritarashtra had left home without his knowledge, his sorrows had no bound. He was fully compassionate towards Dhritarashtra because in the game of the battle of Kurukshetra, King Dhritarashtra had lost everything, men and money, and at last the king and queen had to leave home in utter frustration. He studied the situation in his own way because he did not know that the inner vision of Dhritarashtra has been awakened by Vidura and that therefore he had left home in enthusiastic cheerfulness for a better life after departure from the dark well of home. Unless one is convinced of a better life after renunciation of the present life, one cannot stick to the renounced order of life simply by artificial dress or staying out of the home. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you. Srila Prabhupada ki jai. So, Dhritarashtra yahan pe kya hai? Na, Vidura. विदुर महाराज जब पिलग्रिमेज गया था तो किसी को याद है जब विदुर महाराज किस टाइम पिलग्रिमेज गया, मतलब क्यों गया, स्टार्टिंग क्या है, फॉर व्हाट रीजन ही वेंट टू पिलग्रिमेज? व्हेन ही वाज इंसल्टेड बाय दुर्योधन. यस, थैंक यू बाबूजी. सो ही वाज इंसल्टेड बाय दुर्योधन एंड सो मच इंसल्टेड, बट विदुर he took it positively. Unhone apna positively liya. This is the opportunity to go to the pilgrimage. This is the opportunity. He was not morose, he was not disturbed. Completely, he got that opportunity to go to pilgrimage. So pilgrimage ke baad unhone kya kya uske baad wo wapas aaye kiske paas? By the time yahan pe Kurukshetra war khatam ho gaya. युधिष्ठिर महाराज का थ्रोन मिला तो धृतराष्ट्र युधिष्ठिर महाराज के पास थे और गांधारी भी एंड संजय भी. तो जब विदुर महाराज वापस आए किसके पास? हस्तिनापुर में युधिष्ठिर के पास. लेकिन उनका कारण क्या था? एक्चुअली विदुर महाराज एक्सल्टेड डिवोटी ऑफ द लॉर्ड, ही वाज सो कॉम्पैशनेट, बहुत ही भगवान का प्रिय भक्त है, बहुत दयालु है. तो उन्होंने युधिष्ठिर महाराज के पास आए उनका राज भोगने के लिए नहीं, ना उधर रुकने के लिए. ये मेनली उनका जो मूल कारण था कि अपना भाई धृतराष्ट्र को उद्धार करने के लिए, बिकॉज धृतराष्ट्र वाज अटैच्ड इन द मेस ऑफ दिस मेटीरियल वर्ल्ड, जस्ट कंप्लीटली बॉडीली कंसेप्शन ऑफ लाइफ. And he was too much attached with the in the family life. So, उनको उद्धार करने के लिए विदुर महाराज आए. So, he was so compassionate. तो वहां पे फिर उनको प्रचार किया, बोलता है जी देखो अब जब तक इस भौतिक संसार में गृह रूपी अंधकार में रहेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा जब कल इम्परसेप्टेबल टाइम किस प्रकार ओवरकम कर रहा है, किस प्रकार बिताते जा रहा है. हम इस भौतिक जीवन में क्या कर रहा है, हम बैंक बैलेंस बना रहा है,
हम अपना गृहस्थ मेंटेन करने के लिए, हमारा शरीर मेंटेन करने के लिए, हम एंजॉय करने के लिए सब कुछ संसार में हम सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन हमको पता भी नहीं चल रहा है, हम कभी सोच भी नहीं रहे हैं। यस हैप्पी बर्थडे बोलते तो है, हाँ साल निकाल गया हैप्पी बर्थडे, लेकिन हैप्पी बर्थडे क्या है, हमारा एक साल खत्म, पता ही नहीं चला जी हमारा लाइफ में से एक साल खत्म हो गया, दो साल खत्म, तीन साल। व्हेन ही टेल हाउ ओल्ड आर यू, आई एम 20 इयर्स ओल्ड, मींस 20 इयर्स गॉन फ्रॉम हिज लाइफ। तो इम्परसेप्टिबल टाइम कब सरपास हो जाता है हमको पता ही नहीं चल रहा है, टाइम कैसे जा रहा है। इसलिए वी शुड नॉट वेस्ट आवर टाइम। देन विदुरा, हाँ धृतराष्ट्र का बहुत कठोर शब्द बोला है, प्लीज गेट आउट हियर इमीडिएटली, आप इस अंधकूप गृह रूपी अंधकूप से निकल जाओ और वनप्रस्थ जंगल में जाओ। तो इस प्रकार उनको बताया, और उसके बाद क्या किया जो उन्होंने, आप क्या करो भगवान का शरण में आ जाओ, एक गृह से निकल जाओ। तो इस प्रकार कठोर शब्द, बिकॉज यू हैव बीन ब्लाइंड फ्रॉम योर वेरी बर्थ। अभी देखो धृतराष्ट्र किस प्रकार उनको चेस्टाइज, सॉरी विदुर महाराज किस प्रकार उनको चेस्टाइज कर रहे हैं, हाँ जे आप क्या है, यू हैव बीन ब्लाइंड फ्रॉम योर वेरी बर्थ एंड रिसेंटली यू हैव बिकम हार्ड ऑफ हियरिंग, योर मेमोरी शॉर्टेड, हाँ क्योंकि उनको याद दिला रहे हैं जे देखो आप तो बाय बर्थ, धृतराष्ट्र वॉज ब्लाइंड बाय बर्थ एंड नॉट ओनली बाय बर्थ, ऐसा भी वो ब्लाइंड है स्पिरिचुअली एंड मेटेरियली। तो उनको याद दिला रहे हैं जे आप इस ये जो भौतिक जो संसार में है, आपको मेमोरी पावर भी शॉर्ट हो गया, इंटेलिजेंस डिस्टर्ब हो गया, आपको टीथ लूज हो गया, लिवर फंक्शन नहीं काम कर रहा है, आप पूरा बूढ़ा हो गया, डेथ इज वेरी कमिंग टू सून टू यू, देन व्हाई यू आर सो मच अटैच्ड इन दिस फैमिली लाइफ, यू गेट आउट। एंड देन ही टोल्ड अ वेरी हार्ड वर्ड, you are living just like a household dog and eating remnants of food given by Bhima. क्योंकि धृतराष्ट्र पंच पांडव को मारने के लिए कितना प्रयास किए थे, क्योंकि he was blind in the affection with his all the sons, specifically दुर्योधन। तो दुर्योधन को राजा बनाने के लिए उनको पूरा कोशिश था पंच पांडव को मारने के लिए। और आज वही युधिष्ठिर महाराज पंच पांडव जिसको आप मारने के लिए कोशिश किया उसी का आप खाना खा रहे हो, उसी का कृपा से आप जी रहे हो, उसी का रेमिनेंट फूड खा रहे हो। तो एक एक आप ये इनका एक गृहस्थ का कुत्ता बन के रह रहा, यू आर जस्ट लाइक ए हाउसहोल्ड डॉग। आप देखो आपका जो प्रिक्रिया सिचुएशन, आपका लाइफ का देखो आपका कंडीशन। धृतराष्ट्र वाज ए टिपिकल एग्जांपल ऑफ ए ओल्ड मैन अटैच्ड इन द फैमिली लाइफ। तो इस प्रकार उनको बताने के बाद तो धीरे धीरे क्या किया उन्होंने, विदु धृतराष्ट्र एंड उसके पश्चात गांधारी भी क्या किया, घर छोड़ के चला गया ऑल ऑफ सडन विदाउट इन्फॉर्मिंग टू एनीबॉडी, स्पेसिफिकली संजय युधिष्ठिर। तो जब ये चीज युधिष्ठिर महाराज को, युधिष्ठिर महाराज जब ही वाज सर्चिंग वेयर इज माय अंकल धृतराष्ट्र, वेयर इज विदुर अंकल, वो दोनों अंकल को उसको पता ही नहीं चला किधर है। तो उन्होंने आके किससे पूछा, उन्होंने पूछ रहा है संजय से। तो अभी आज का जो भाष है जो संजय कृपया स्नेह वैकलव्यात्, जो संजय बहुत कंफ्यूजन हो गए, कंफ्यूज पूरा मैड, क्योंकि वो पूरा धृतराष्ट्र के साथ शुरू से ही थे, जब बैटल फील्ड ऑफ कुरुक्षेत्र हुआ, कुरुक्षेत्र युद्ध के टाइम से, और उनको मालूम है जो धृतराष्ट्र का किस प्रकार युद्ध में उन्होंने हार गया, उनका सारे लोग मारा गया,
और अभी वो किसका घर में है, सारे सिचुएशन देखते हुए संजय वॉज सो कॉम्पैशनेट ऑन धृतराष्ट्र एंड उन्होंने थोड़ा डिस्टर्ब में थे, ये धृतराष्ट्र मुझे जाके मैं हमेशा उनको साथ देता हूँ और मैं उनका असिस्टेंट हूँ, हमेशा उसके साथ रहता हूँ, लेकिन आज मेरा मास्टर मेरे को ना इन्फॉर्मेशन विदाउट इन्फॉर्मिंग मी ही लेफ्ट होम। सो ही वाज सो मच विरह विरह असित बाय सेपरेशन, क्योंकि उसका विप्रलम्बा भाव किससे ना धृतराष्ट्र से, इसलिए वो बहुत डिस्ट्रेस बहुत शोक बहुत दुखी थी। लेकिन यहाँ पे प्रभुपाद बहुत अच्छा से एक्सप्लेन कर रहा है, ये देखो धृतराष्ट्र जो है संजय को बोल के नहीं दिए ना विदुर की बोल के गए, क्योंकि उनको कुछ हायर पर्पस था घर छोड़ने के लिए। हो सकता है जो संजय को अगर बोल के जाता तो हो सकता है जो अटैचमेंट बढ़ जाता, फिर कुछ घर छोड़ के जाने का जो डिसीजन हो सकता है वो चेंज हो जाता। एक्सटर्नली संजय सीधा धृतराष्ट्र पोजिशन एंड लिविंग होम आउट ऑफ द फ्रस्ट्रेशन, बट एक्चुअली संजय कैनॉट सी द इनर विजन, द ट्रांसेंडेंटल रीजन, द हायर कॉज टू लीव द होम फॉर धृतराष्ट्र। उन्होंने बाजी दृष्टि में संजय दिख रहा है, अरे धृतराष्ट्र का घर छोड़ना पड़ा, फ्रस्ट्रेशन, उनको तकलीफ होगा, ये है वो, मतलब उनको पता नहीं है कि इसका इनर विजन क्या है उसका, हाँ मतलब ट्रांसेंडेंटल जो दिव्य रहस्य क्या है। अरे धृतराष्ट्र जो घर छोड़ के गया दैट इज ओनली बिकॉज ऑफ द कॉजलेस मार्सी ऑफ विदुर महाराज। धृतराष्ट्र डिड नॉट इन्फॉर्म संजय बिकॉज ऑफ द मेटेरियल अटैचमेंट, कुछ फंस जाएगा फिर डिसीजन चेंज हो जाएगा, अच्छा जीवन कुछ बेटर कुछ हायर कॉज के लिए उन्होंने घर छोड़ के वानप्रस्थ लाइफ दिया। इट इज वेरी केयरफुल, बहुपात बोलता है वो घर छोड़ के जंगल में गया भक्ति करने के लिए, भक्ति सुसुकम कर्तुम अव्ययम एंड इट गिव्स वेरी ब्लिसफुल आनंदम बुद्धिवर्धनम प्रतिपदम। And if somebody is engaged in devotional service, ahituki apriyateta, then jayatma suprasiddhati. Sabai pungsam paro dharma jato bhakti radat saje, ahituki apriyateta jayatma suprasiddhati. Then hamara atma, hum log jo hai, blissful honge, anandit ho jayenge. So, same is the Prahlad Maharaj नरसिंहदेव को बताया, जब नरसिंहदेव भगवान प्रहलाद महाराज को अपने बच्चे को अपना गुरुकुल में भेजा, वहां पे गुरुकुल मीन्स असुरकुल का जो है, तो एक दिन नरसिंहदेव भगवान प्रहलाद महाराज को गोद में लेके बैठा, जो क्या आपने सिखा है गुरुकुल में, तो एनीवे तो प्रहलाद महाराज नरसिंहदेव भगवान को बता रहे हैं सिमिलर वे, तथा दुमन्ने असुरवर्ज देहिना सदा समुद्विग्न धियामा सद्रोहा इत्तादमपातम गृहमान्धकूपम वनम गतो जाद्रिम अस्रायता तत्साधु मन्ने असुर वर्ग देहिना। ये पिताश्री ये असुर वर्ग असुर का जो राजा है, आपने देहिना ये भौतिक शरीर
आपने धारण किया या एक्सेप्ट किया। और ये सदा समुद्भग्न सर्वदा क्या है, फुल ऑफ एंजाइटी एजिटेशन, क्योंकि जब हम भौतिक शरीर लेता है हमेशा एजिटेशन कुछ ना कुछ डिस्टर्ब विचलित रहता है, सदा समुद्विग्न औसत ग्रह। और आपका जो बुद्धि है क्या है, औसत ग्रह बुद्धि जो है हमेशा ही डिस्टर्ब है और औसत ग्रह। क्यों ना आपने टेम्पोररी ये जो भौतिक शरीर का ग्रहण किया है, असत इज टेम्पोररी विच इज नॉट परमानेंट, विच इज नॉट परमानेंट, वो है असत ग्रह। क्या बोलता है उसमें, ना असतो मा ज्योतिर्गमय, तो अगर हमने अब तक इस भौतिक शरीर ऐसा लेते जाएंगे एक के बाद एक, तो हम आध्यात्मिक जगत में प्रवेश नहीं कर पाएंगे। तो हमको क्या है जे ये भौतिक शरीर को छोड़ने का है या आध्यात्मिक शरीर लेना है, तो उसके लिए हमको भक्ति करना चाहिए। औसत ग्राहक बिकॉज ऑफ एक्सेप्टिंग द टेम्पोररी बॉडी बॉडीली रिलेशन एज रियल, क्योंकि हम सोचता है जी ये शरीर ही हमारा सब कुछ है, शरीर से जो रिलेशन है, मेरा परिवार है, सब कुछ मेरा है, ये है, सब पूरा आसक्ति भरा है। इस वजह से हम घर छोड़ के जाना नहीं चाहता है। अरे भक्ति करने के लिए हमको घर छोड़ के जाना नहीं है, जैसे नीता रास्ता जैसे बा प्रहलाद महाराज यहाँ पे बोल रहा है जाओ वनम वन में जाओ, लेकिन हमारे लिए यहाँ पे प्रभुपाद बोलता है वन मीन्स वृंदावन मायापुर द्वारका ये सब, लेकिन हमारे लिए हम पूरा गृहस्थ परिवार में फैमिली को सब एक साथ मिलके अगर भगवान कृष्ण को सेंटर बना के हम भक्ति करें तो वही हमारे लिए वृंदावन है, वही हमारे लिए मायापुर है, एंड वी कैन स्टे टुगेदर, बट दैट वी ऑल टुगेदर इन द फैमिली कृष्ण शुड बी द सेंटर एंड वी शुड वर्शिप कृष्ण विथ ऑल फैमिली मेंबर्स, फॉर ईच एंड एवरी एक्टिविटी विद इन द फैमिली कृष्ण शुड बी द सेंटर, कृष्ण हमारा केंद्रबिंदु होना चाहिए। ओके तो औसत ग्रह आत्मा पातम, क्यों आपने इस शरीर में इतना आसक्ति है, हित आत्मा पातम, हित आत्मा पातम, तो प्रहलाद महाराज बोलते गिव अप, इसको छोड़ दो। क्या छोड़ने के लिए बोल रहा है, गृह मंदकूपम, ये जो गृह है ये अंधकूप है, एक होता है गृहस्थ गृहमेदी, गृहमेदी मीन्स जहाँ पे भगवान कृष्ण का सेंटर ना करके अगर इंद्रिय तृप्ति का सेंटर करके सब कुछ कार्य कर रहा है वो गृहमेदी जीवन। तो यहाँ पे गृह मंदकूपम मीन्स गृहमेदी जीवन, तो इसको छोड़ो और कहाँ जाओ, वनम गत वन में जाओ, जिसको श्रील प्रभुपाद बोलते हैं जे क्या बोलते वृंदावन मायापुर जाओ। अंधकूप इज अ ब्लाइंड वेल ऑफ मेटेरियल अटैचमेंट और मेटेरियल सो कॉल गृहस्थ लाइफ, अंधकूप है एक, इसको छोड़ो जाओ, क्योंकि हमने इस भौतिक शरीर लेके औसत ग्रह हमेशा ही कोई टेम्पोररी चीज के पीछे पड़ा है, जो चीज हमको टेम्पोररी है वो ही हमको ये हमको सुख देगा, ये हमारा बॉडीली सुख दे सकता है, बॉडीली कंफर्ट दे सकता है, बट व्हाट अबाउट द सोल, आवर आइडेंटिटी सोल, वी आर आत्मा, हम सब चाहते हैं कि आनंद आनंद आनंद, लेकिन आनंद कहाँ मिलेगा, क्योंकि आत्मा इज कनेक्टेड विद द सुपर सोल एंड भगवान इज आनंदमय भस्ता, सो आत्मा को भी चाहिए आनंदमय भस्ता, सो आनंद चाहिए आत्मा को, लेकिन हम सोच रहे हैं कि शरीर का कंफर्ट देने से सब कुछ सही है, नो तो आनंद के लिए क्या करना है, हमको भक्ति जो का बहुत अनुशीलन करना है, वही तो की अप्रीति होता ओके। एंड देन यहाँ पे जो कॉम्पैशन जो यहाँ पे विदुर महाराज कितना दयालु है, विदुर महाराज इतना दयालु है जे
देखिए विदुर महाराज वापस आए उनको उद्धार करने के लिए और उनको कोटु वचन उनका कठोर शब्द उच्चारण किया हार्ड वर्ड। तो जिस प्रकार ऐसा जो परम शुद्ध वैष्णव अगर किसी को चेस्टाइज करे किसी का हार्डशिप वर्ड भी उच्चारण करे तो दैट इज द बेनिफिट फॉर दैट पर्सन। यहाँ पे विदुर महाराज जा कुछ भी हार्डशिप बोले कुछ भी कड़ा वचन बोले जो भी लेकिन वो किसके भला के लिए धृतराष्ट्र। इसलिए जब कोई सीनियर डिवोटीज स्पिरिचुअल मास्टर और कोई भी डिवोटीज जब हमको करता है वी शुड थिंक दैट इज अ ब्लेसिंग फॉर अस वी शुड नॉट थिंक एनी अदर दैट इज द ब्लेसिंग। सिमिलरली आप नलकुबेर मणिग्राम नारद मुनि किस प्रकार नलकुबेर एंड मणिग्राम को उद्धार किया उनको किस प्रकार उनको श्राप दिया क्या श्राप दिया जे आप क्या हो गया आप अभी कोई भी आप अनड्रेस विदाउट एनी ड्रेस यू आर एंजॉयिंग विद द गर्ल्स तो आपको नेक्स्ट जन्म में क्या होगा आप ट्री बनेंगे क्योंकि पैर में कोई ड्रेस नहीं होते। तो जब नलकुबेर मणिग्राह को ऐसा लगा जे नहीं हमने गलती किया इन्होंने तो श्राप दे दिया तो उनसे माफी मांगा लेकिन नारद मुनि उनको बेनिडिक्शन दिया उसके पश्चात क्या जे आप चलो आप 6 साल नंद महाराज का घर का आंगन में आप पैर होके रहोगे उसके बाद भगवान कृष्ण आपको दर्शन देंगे और आप उद्धार हो जाओगे। सो द पॉइंट इज दैट जब नारद मुनि जैसे ऐसा एग्जाल्टेड वैष्णव जब किसी को श्राप देता है तो वो जिसको श्राप दिया उसका भला के लिए उसका स्पिरिचुअल बेनिफिट के लिए। लेकिन ये हमको ये बात समझ में नहीं आता तो इसलिए हमको भगवान का भक्ति जो है बहुत अच्छे से करना चाहिए उसके द्वारा जद अनुधासीना युक्तः कर्म गंति निबंधन। ये जो कर्म का जो गंति है कर्म का जो गंति जो गांठ जो गांठ है ये काट देने का है निबंधनम निबंधनम मीन्स काट देने का है कौन सा कर्म गंति को ऐसा भक्ति करना क्योंकि जब तक कर्म गंति बनाए रखेंगे तब तक हम इस भौतिक शरीर एक के बाद एक मिलेगा और हमने गृह अंधकूप में रह जाएगा। तो विदुर महाराज इतना दयालु है बोलता है ना जीवे दया नामे रुचि वैष्णव सेवा जीव के दया देखना विदुर ऐसा एग्जाल्टेड वैष्णव हमेशा पर दुख दुखी है दूसरों को दुख देखते हुए खुद दुखी हो जाता है बट हम भौतिक समाज में दूसरा जब दुखी हो जाता है हम खुश हो जाता है दूसरा खुश होता है हम दुखी हो जाता है बट नो प्रहलाद महाराज इज सो एग्जाल्टेड डिवोटी उन्होंने नरसिंहदेव भगवान का क्या प्रे कर रहे हैं देखियो मैं अपने लिए कुछ नहीं सोच रहा हूं सोचे तो विमुख तो इंद्रिया माया सुखम भरम उदत्त विमुधा मैं अपने लिए नहीं सोच रहा हूं मैं किससे चिंतित हूं ये जो विमुख चेतो था फूल एंड रास्किल जो इज ब्रीफ ऑफ कृष्ण कॉन्शियसनेस माया सुखम है माया सुख के लिए एक बाहरी बाहरी जगत में जो उसका माया सुख है उसके लिए वो क्या कर रहा है इतना कष्ट उठा रहा है बड़ा बड़ा प्लान बना रहा है फॉर द व्हाट इज द गोल टू गेट द मेटीरियल सेंस एंजॉयमेंट और क्या बोलते हैं मेटीरियल एंजॉयमेंट सम भौतिक सुख प्राप्त करने के लिए बट उनको मालूम नहीं आए एक्चुअली सुख किधर रहता है That doesn't know. So this is the so-called civilization advancement, but that is not the advancement. They lack the important things that what is the purpose of the life. So Maya so. Chilo Bhagavat kitna doyalu hai. Pura raat ko jaag ke ekela haath mein apna
इसका बैखा सारे पारपाट दिया, ट्रांसलेट किया, फिर पब्लिशिंग किया, डिस्ट्रीब्यूट किया। हमारे पास तो अभी बुक रेडीमेड भागवतम भगवद गीता मिल रहा, हमको जस्ट डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, और हम हमारा रेडीमेड मिल गया, हम जस्ट पढ़ने का है, वो भी हम पढ़ नहीं पाता। बट शिला प्रभुपाद सिंगल हैंडेडली डिड एवरीथिंग। इवन उन्होंने पाश्चात्य देश में जाके सबको उद्धार किया, सबको हाउ टू कुक कृष्ण प्रसाद, हाउ टू वेयर साड़ी, हाउ टू वेयर ड्रेस, हाउ टू वेयर तिलो, ईच एंड एवरी पॉइंट रिलेटेड टू भक्ति सब पूरा प्रैक्टिकली सिखाया। और हमको तो सब बना बना सब आता है, फिर भी हम उसको सब खाना रेडी है, हम मुंह में डालता नहीं। सब बहुपत कितना दयालु थे, अदरवाइज तो उन्होंने वृंदावन क्यों छोड़ना था, उन्होंने तो वृंदावन में रह के अपना भक्ति करके भगवत धाम की, क्यों भगवान का प्रतिनिधि। लेकिन जस्ट टू रिक्लेम द फॉलन कंडीशन सोल फ्रॉम दिस मेटीरियल वर्ल्ड। तो इस प्रकार ऐसा दया के लिए तो बहुत कुछ बोला जा सकता है, बहुत कुछ एग्जाम्पल है, तो अभी हम इसमें नहीं है, हमने अगले श्लोक में जाता है। अगले श्लोक में 36 में बोलता है जब फर्स्ट ही स्लोली पैसिफाइड, संजय क्या किया, हाँ उनको थोड़ा पैसिफाई किया, एंड उसका ही वॉज वाइपिंग अवे हिज टियर्स एंड थिंकिंग ऑफ द फीट ऑफ हिज मास्टर, धृतराष्ट्र बिगन टू रिप्लाई। नाउ उन्होंने अपने जो रोना धोना सब बंद करके कैसे भी खुद को संभाल के फिर उन्होंने महाराज युधिष्ठिर को रिप्लाई देना शुरू किया। अभी वो रिप्लाई देंगे। संजय उवाच नाहं वेद व्यवसितम् पितरोर्वाकुलनन्दन गंधर्वा महाबाहो मुषितो अस्मि महात्मभि। Sanjay said, my dear descendant of the Kuru dynasty, I have no information of the determination of your two uncles and Gandhari. So, mere ko iska bare mein to kuch information nahi hai. Inka kyun gaya hai, iska determination kya hai, what is the reason? I don't know. The two uncle and followed by Gandhari, kis liye gaya, I do not have any information. But I know one thing, O King, I have been cheated by those great sages. मैं पूरा cheating, मेरे को cheat हो गया, मेरे को cheating किया उन लोग। ये सांझा अपना external दृष्टिकोण से देख रहे हैं, लेकिन यहाँ पे प्रभुपाद तात्पर्य में बोल रहे हैं जो Lord Krishna also advised Yudhishthir to tell a lie before Dronacharya, it was a great cause. क्योंकि जैसे great soul करता है, दैट इज फॉर द ग्रेट रीजन, फॉर द बेनिफिट फॉर द अदर्स, फॉर द बेनिफिट फॉर द अदर्स दे चीट टू एवरीवन। ओके हरे कृष्णा। यस सॉरी एनीवे तो इसमें जो आप लोगों को मालूम है महाभारत में जो किस प्रकार कृष्ण युधिष्ठिर महाराज को बोलना है, हाँ जब द्रोणाचार्य बहुत तेजी से लड़ाई कर रहे थे, जो अर्जुन का कंडीशन वाज सीरियस, देन दैट टाइम कृष्ण टोल्ड युधिष्ठिर महाराज क्या दैट अश्वत्थामा, जो द्रोणाचार्य का पुत्र अश्वत्थामा, बोलते जो डिक्लेयर दैट अश्वत्थामा हता इति गज, तो अश्वत्थामा, लेकिन युधिष्ठिर महाराज तो कभी झूठ नहीं बोलता है, तो झूठ कैसे बोलेंगे, तो लास्ट में छोटा करके इति गज, अश्वत्थामा नाम पे जो हाथी है उसका वध, उसका ग्रेट कॉज था कि पंच पांडव को जिताने थे कृष्ण एंड धर्म समस्थापन अर्थात पूरा जो कुरुक्षेत्र वार जो है धर्म स्थापन अर्थ आया, धर्म को स्थापन करने के लिए। और दूसरा एंगल से अगर हम सोचेंगे, इवन द्रोणाचार्य जो इतना ब्राह्मण है वो युद्ध में लड़के उनको सबको मार देगा तो उसका भी थोड़ा पाप लगेगा ना, तो मे भी उसका यस उसका भी मतलब
उससे बचाने के लिए कृष्णा किया, बट कृष्णा वांटेड फॉर द हायर कॉज, व्हाट एवर द रीजन, फॉर द हायर कॉज, बिकॉज ही वांटेड टू एस्टैब्लिश द रिलीजियस प्रिंसिपल्स थ्रू पांडवस. ओके, सो प्रभुपाद लिख रहे हैं द लॉर्ड वांटेड इट, देयरफॉर इट वाज अ ग्रेट कॉज. सैटिस्फैक्शन ऑफ द लॉर्ड इज द क्राइटेरिया ऑफ वन हु इज बोनाफाइड. And the highest perfection of life is satisfy the Lord by one's occupational duty. That is the verdict of Gita and Bhagavad. Very important. So, our जो भी हम कर रहे हैं गीता भागवत जो भी पढ़ रहे हैं सब का conclusion सार यही है satisfy the Lord. हम क्या कर रहे हैं devotional service किसी के कर रहे हैं भगवान को संतुष्टि के लिए. और हम पुम्बित दिजासस्य वर्णा सम विभाग सह संस्कृतस्य धर्मस्य संसिद्धि हरिदर्शना. हमने चार वर्ण चार आश्रम में है सब कुछ कर रहा है वो ठीक है, लेकिन हमारा सर आज कोई भी आश्रम में हो हमारा अल्टीमेट गोल क्या है, हम सिद्धि हरि दर्शन, हमारा हरि का दर्शन करना है. अदरवाइज इट इज ए समय केवल ए जस्ट वेस्टिंग ऑफ आवर टाइम. इफ वी डोंट प्लीज द लॉर्ड व्हाट एवर वी डू द एक्टिविटीज, if it is not for the pleasure of the supreme personality of God, it is a waste of time. तो इसलिए जो भी हम कार्य करना क्या है हमको ये सोचना है जो whether what I am doing it is satisfying Lord, whether I am doing satisfying Lord. इसलिए नारद मुनि प्रेतिदास को बोल रहे हैं दयाया सर्वभूतेषु, कैसे हम बहुत जल्दी भगवान को संतुष्ट कर पाएंगे, दयाया सर्वभूतेषु संतुष्टाय जेन केनव सर्वेन्द्रिय उपशांताय तुष्टत्यासु जनार्दन. जनार्दन भगवान कृष्ण को बहुत जल्दी संतुष्ट किस प्रकार किया जाए, पहला है कंडीशन दयाया सर्वभूतेषु, दया देखना है सारे जीवों के प्रति दया है, जिस प्रकार यहाँ पे विदुर महाराज धृतराष्ट्र के प्रति दया दिखाए, दयाया सर्वभूतेषु संतुष्टाय जेन केनव, खुद को संतुष्ट रहना है जैसे भी भौतिक परिस्थिति हो विल बी ओके, जो भी भगवान का कृपा से मिल रहा है इट्स ओके, नॉट ओवर एंड ओवरिंग, नॉट ग्रीडीनेस. एंड देन सर्वेन्द्रिय उपशांत आया, एंड सारे इंद्रियों जो है हमारा कंट्रोल करना है, सारे इंद्रियों को बस में रखना है. ये तीन चीज हम जीवन में उतार सकते हैं, देन पुष्पति आंसू जनार्दन. भगवान कृष्णा जिसको बोलता है जनार्दन बहुत जल्दी सासु मीन्स बहुत जल्दी सेटिस्फाई होंगे. सो दैट सेटिस्फैक्शन ऑफ द लॉर्ड इज द मेन थिंग. हम बहुत भगवान का सेवा कर रहे हैं सब कुछ कर रहे हैं बहुत प्रचार कर रहे हैं बहुत लोगों को प्रचार कर रहे हैं, लेकिन अगर सारे सेवाएं सारे प्रचार सब का पीछा कर हमारा हिडन एजेंडा, इवन भक्त लोगों का भी कई बार हिडन एजेंडा होता है, क्या है नेम फेम एडोरेशन लाभ पूजा प्रतिष्ठा. प्रभात आता है प्रतिष्ठा शुक्र विष्ठा, द एडोरेशन इज जस्ट द स्टूल ऑफ ए पीक. सो लाभ पूजा प्रतिष्ठा अगर हमारा इनर बैक ऑफ द माइंड में बहुत सूक्ष्म रूप में होता है वो सबसे बड़ा अनर्थ है. हम स्थूल रूप में सब कुछ कर रहे हैं बहुत भक्ति एक कर रहा है वो कर रहा है, लेकिन अगर हमारा हिडन एजेंडा वो है तो देन गॉन केस. तो इसलिए ये नहीं था, बहुत विनम्रता होना चाहिए भक्ति में, इसे बहुत विनम्रता होना चाहिए. तो यहाँ पे अगेन इसमें बोलता है धृतराष्ट्र इज गोइंग अवे फ्रॉम होम वाज टू कॉन्फिडेंशियल इट कुड नॉट बी डिस्क्लोज इवन संजय. इवन सनातन गोस्वामी ऑल्सो चीटेड द कीपर ऑफ द प्रिजन हाउस व्हाइल गोइंग अवे टू श्री चैतन्य महाप्रभु. जब सनातन गोस्वामी जेल में थे उनको जेल में भरा कैदी करके रख दिया, तो किस लिए, क्योंकि उन्होंने मना किया जे मैं ये राजकार्य संभालेगा नहीं मैं सब छोड़ दूंगा, तो उनके इसलिए जेल में. तो सनातन गोस्वामी जेल से बाहर निकलने रूपा गोस्वामी से एक लेटर आया, रूपा गोस्वामी लेटर के थ्रू बोला जो मैंने इतना गोल्ड कॉइन रख दिया आपको आपके लिए. तो सनातन गोस्वामी और 5000 गोल्ड कॉइन का जो मुद्रा है
उन्होंने किसको दिया, जो जेल कीपर जो है उसको देके रिश्वत दिया जे मेरे को अभी यहाँ से जाने का है। तो बोलता नहीं नहीं राजा तो मेरे को मार देगा, जेल कीपर बोल रहा है। बोला राजा को बोल देना जे उन्होंने ऐसा शौचालय के लिए बाहर गया और गंगा में जम किया एंड उनको डेथ हो गया। तब फिर भी वो कन्विंस नहीं हुआ, तब सनातन गोस्वामी उनको और 2000 सोने का दिया। तो तब वो कन्विंस हुआ, तो इस प्रकार सनातन गोस्वामी जेल से छुटकारा मिला ऐसा झूठ बोल के। तो सिमिलर यहाँ पे प्रभुपाद एग्जाम्पल दे रहा है रघुनाथ दास गोस्वामी। अभी रघुनाथ दास गोस्वामी भी चैतन्य महाप्रभु के पास जाने के लिए बहुत कोशिश किया है। जब एक दिन सुना जे महाप्रभु ने जगन्नाथपुरी में है गया, तो तब रघुनाथ दास बाय द टाइम रघुनाथ दास गोस्वामी उससे पहले नित्यानंद प्रभु महाप्रभु से विशेष कृपा मिला, जो चिरादोई फेस्टिवल बनाया जाता है हमारा, तो उसमें विशेष कृपा मिला, सारे भक्त लोगों से कृपा मिला। उसके पश्चात क्या बोलता है रघुनाथ दास गोस्वामी अपने घर आए और घर के अंदर नहीं सोता है, वो बाहर घर के बाहर जो उठान में सोते थे। तो एक दिन रात को लास्ट आवर्स ऑफ द नाइट उस टाइम उनका जो कुल गुरु है यदुनंदन आचार्य उनका घर में आया, उनको दर्शन दिया। फिर यदुनंदन आचार्य उनको बोल रहा है जे देखो मेरा एक शिष्य है जो मेरा डिटेल्स का सेवा करता है, लेकिन वो आज वो सेवा छोड़ के कहीं सेवा छोड़ दिया, वो नहीं करेगा बोल रहे हैं। तो और मेरा डिटेल्स का सेवा ऐसा स्पेशल है जो मेरा वही स्पेशल जो शिष्य है वही ऑनली कर सकता है, तो कृपा करके आप उसको थोड़ा सा मना लीजिए, उसको जस्ट कन्विंस कीजिए टू कंटिन्यू दैट सेवा। तो बोलता है ठीक है। फिर यदुनंदन आचार्य के साथ रघुनाथ दास गोस्वामी निकले और उसी टाइम और यहाँ पे क्या है रघुनाथ दास गोस्वामी को गार्ड करने के लिए उनका पिताजी क्या है बहुत जमींदार थे, तो कई सारे सिपाही लगाते हैं, बहुत सारे चौकीदार लगाता है गार्ड के लिए। तो सारे गार्ड लोग सो गया, रात का अंतिम में है तो यदुनंदन आचार्य के पास उनके वो गए। यदुनंदन आचार्य का घर उनसे नजदीकी थे, तो जाते टाइम उन्होंने यदुनंदन आचार्य के रास्ता में बोल रहा है जे एक गुरुदेव आप घर में जाओ, मैं क्या करता हूँ आपको शिष्य को बोल के कन्विंस करके आता हूँ जाके आपको ड्यूटी सेवा कर शुरू करे। तो बोलता जी ओके। तो फिर उन्होंने गया, तो एक्चुअली वो शिष्य के पास नहीं गया, रघुनाथ दास गोस्वामी सोचता जे नाउ दिस इज द अपॉर्चुनिटी, गोल्डन अपॉर्चुनिटी, अभी कोई नहीं है मेरे साथ, मैं यदुनंदन आचार्य के घर में भेज दिया उनका शिष्य का घर में जाने का बहाने में, और अभी मेरे पास कोई नहीं है, नाउ आई कैन गो रन टू जगन्नाथपुरी महाप्रभु। तो वहां से वो छोड़ के भाग भाग के आया, भाग भाग के आया, 12 डेज लगा फ्रॉम रामतेली के नजदीक वहां से टू रीच जगन्नाथपुरी बाय वॉकिंग। लेकिन उसके बाद फिर उनका पिताजी और ये बहुत धुने मिले तो ही रीच चले जगन्नाथ। तो वहां पे भी उन्होंने झूठ बोला अपना कुलगुरु यदुनंदन आचार्य। तो ये जो इस जो फॉर द हायर पर्पस क्या है, महाप्रभु को संतुष्ट करने के लिए, महाप्रभु को साथ मिलने के लिए, उनको संतुष्ट करने के लिए। इस प्रकार जो ग्रेट सोल जब ऐसा करता है, जैसे यहाँ पे विदुर महाराज छोड़ के गया व धृतराष्ट्र को लेके गया विदाउट इन्फॉर्मिंग संजय सोच रहा मेरे को चिटिंग किया, बट एक्चुअली इफ दैट इज चिटिंग देन दैट इज फॉर द हायर पर्पस जस्ट टू प्लीज द लॉर्ड। यहाँ पर हायर कॉज क्या था, धृतराष्ट्र घर छोड़ के गया फॉर द हायर कॉज बिकॉज उनको वनगतम ऐसे जाके भगवान का भक्ति कर सके, गृह मंद कुपम से बच जाएगा और भगवत धाम प्राप्त कर सके। विदुर महाराज का अल्टीमेट टारगेट तो वही था, धृतराष्ट्र महाराज का अंधकूप में है उनको बचाने का है, उनको भगवत धाम प्राप्ति कराने का है। ये हमारे लिए ये शिक्षाएं है जो वी शुड नॉट बी टू मच अटैच विद द फैमिली अफेयर्स इन द लाइफ, वी शुड नॉट अटैच इट, वी शुड डू अवर ड्यूटी विदाउट अटैचमेंट। Yes. हरे कृष्णा। तो अभी टाइम तो हो गया है, अदरवाइज वी कैन से मेनी थिंग्स बट ओके। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। श्रीमद् भागवतम ग्रंथराज की जय, जगद्गुरु श्रील प्रभुपाद की जय, जय निताय। Hare Krishna Prabhuji, thank you for a wonderful class, very nice session. So if any devotee have any question, they can unmute their mic and ask or type in the comment box. Hare Krishna. Am I audible?
Hare Krishna. Hare Krishna, Prabhuji, can you hear me? Jaya Kesha Prabhuji? Yes, Prabhuji, Hare Krishna, we can hear you. So if any devotee have any question, they can ask. We will wait. Meanwhile, I have a question, Prabhuji. Can I ask? Are you there, Jaya Kesha Prabhuji? Yes, Prabhuji, Hare Krishna. Yeah. So Prabhuji, here we are. Prabhupada mentions about this transcendental fraud. Means for in the last line of the 37th, like the one that telling lie for the higher purpose. Such yes. Are necessary for a great cause, and there is no loss for any party in such a transcendental fraud. Yes, Prabhuji. Yes, Prabhuji. Now, हम लोग के ये भौतिक जगत में this becomes very confusing कि मतलब how to differentiate कि ये higher cause रहेगा या because ये can be a basis for us fallen conditioned soul को इसको use करके हम लोग शायद कुछ गलत ना कर दे तो how as a practicing devotee in Krishna consciousness हम लोग इसको समझे right तरीके से इस पे आप थोड़ा अगर guide. फ्रॉड मीन्स ऐसा हमको भौतिक दृष्टिकोण से ऐसा फ्रॉड नहीं देखना है क्योंकि ये जो ट्रांसेंडेंटल ये दिव्य है ये आध्यात्मिक दृष्टिकोण से देखना है जे ये बेसिकली उनको बोल के नहीं गया ना उनको बोल के जाता तो हो सकता है जो उनका आसक्ति बढ़ जाता कुछ संजय उनके साथ आसक्ति में थे तो हो सकता है जो उनके साथ थोड़ा सा अटैचमेंट के कारण हम घर छोड़ के जाने के लिए बाधाई हो सकता थे तो इस बाइक का चीज में क्या है जब हमारा आध्यात्मिक जीवन में उन्नति करने के लिए और कुछ भगवान को संतुष्ट करने के लिए जो भी करना पड़ेगा कर सकते हैं तो कई बार कई भक्त लोग ऐसा करता है ना अब जन्माष्टमी आ रहा है ऑफिस में छुट्टियां नहीं है छुट्टी मांगने से शायद नहीं देंगे तो प्रॉक्सी लगा देता है यस आई एम नॉट वेल और समथिंग लाइक दैट कुछ ना कुछ बोल के यार ऑफिस मतलब उस दिन क्योंकि भगवान का बहुत सारा सेवा करना है मंदिर में जन्माष्टमी प्रोग्राम है तो कुछ ऐसा ऑफिस से छुट्टी ले लेता है कुछ भी बोल के तो ऐसा भक्त क्या करता है देखता तो बट एनी वे बट यहाँ पे जो क्वेश्चन जो है उनको क्या है हायर पॉज के लिए उन्होंने घर छोड़ा है ना तो इसलिए इसको बोलता है ट्रांसेंडेंटल फ्रॉड तो बेसिकली ये भौतिक दृष्टिकोण का जो फ्रॉड है वो नहीं है. हाँ प्रभुजी, थैंक यू प्रभुजी फॉर क्लैरिफाइंग. Hare Krishna, thank you. So, are any other devotee? और किसी का प्रश्न नहीं है तो हम इधर विराम देंगे. Hare Krishna Prabhuji. सबको तो अभी ये है ना ऑफिस आए. Hare Krishna Prabhuji. हाँ Hare Krishna, yes. Prabhuji, purport में verse 35 purport में श्रील प्रभुपाद जी लिख रहे हैं. The inner vision of Dhritarashtra has been awakened by Vidura and that therefore he had left home in enthusiastic cheerfulness for a better life after departure from the dark will of home. The wordings of dark will of home. That's 35, yes. Okay. Yeah. Will of home, yes. Home. Isko kaisa understand karein, Prabhuji? Because Prabhuji, hum class mein bol raha tha na, griha andhakupam. So andhakup is the blind or dark will of the home. So hum jab tak grihastha life mein hain, grihesu griha medina. सुखदेव गोस्वामी बोलता है ना सेकंड कैंटो में गृहेषु गृह मेदिनम गृह में अगर गृह मेदी रूप में रहेंगे तो वो अंधकूप हो जाता है तो डार्क वेल ऑफ होम मीन्स जब हम गृहस्थ लाइफ में रहेंगे तो गृहस्थ लाइफ इसमें अंधकूप बोल रहे हैं अगर वो गृहस्थ लाइफ में भगवान कृष्ण का सेंटर ना बना के अपना इंद्रिय तृप्ति का सेंटर बना के अगर आप रहेंगे तो उसमें क्या है वो है गृह अंधकूपम अंधकूप ब्लाइंड वेल डार्क वेल तो इसीलिए हमको गृहस्थ लाइफ में तो रहना है भक्ति करना है कृष्ण का सेंटर बनाओ और सारे फैमिली मेंबर भगवान कृष्ण को प्रसन्नता के लिए सेवा करो जो भी हम कार्य करेंगे गृहस्थ में रह के कृष्ण को प्रसन्नता के लिए करो कृष्ण शुड बी द सेंटर देन इससे बचेंगे तो यहाँ पे जो धृतराष्ट्र का है उनका घर में थे युधिष्ठिर महाराज का
Yudhishthira Maharaj is not the dark world of the home, because they are aware of this, all these things. पंच पांडव के लिए तो विदुर महाराज आए नहीं, विदुर महाराज के एक ही टारगेट था धृतराष्ट्र के लिए, क्योंकि पंच पांडव को तो मालूम था ये सब चीज, ट्रांसेंडेंटल विषय उनको मालूम है, लेकिन धृतराष्ट्र बहुत आसक्ति में थे, इसमें मटेरियल अटैचमेंट, वो गृह छोड़ने के लिए तैयारी नहीं है, सब कुछ चला गया, उनके पास कुछ नहीं है, फिर भी गृह में वो आराम से रहेंगे, युधिष्ठिर महाराज का राज में बहुत आराम से रह रहे हैं। अरे बाबा देखो तुम्हारा अभी मृत्यु आने वाला है, अभी भी ऐसे अटैचमेंट रखोगे? अरे कृष्णा प्रभु जी, यस इज इट ओके प्रभु? हाँ यस प्रभु जी, यस प्रभु जी, ओके प्रभु जी, दंडवत प्रणाम प्रभु जी, धन्यवाद, थैंक यू प्रभु जी। So okay. If any other devotee does not have any question, we will end the session. We will give 10 seconds for devotees if they have any question, and then we will offer the Vaishnava Pranam. Anybody having question or comments or any addition, realization, subtraction? Okay. So we will offer the Vaishnava Pranam and end the session. Thank you, Prabhuji. So, Vancha... Prabhuji, Kalpataru, a question is... अर्जुन जी के, अर्जुन जी की पत्नी जो नाग कन्या थी उनका नाम क्या था? उलूपी? सॉरी, अर्जुन का, अर्जुन जी की जो पत्नी थी नाग कन्या थी उनका नाम उलूपी था क्या? माता जी इसी बात तो मेरे को याद नहीं आ रहा है, हम उनका देख के बात करेगा। ओके थैंक यू, हरे कृष्ण, ठीक है ओके। So we, I think no devotee have any other questions. Okay. So we will end the session. Okay. Vancha, Vancha, Kalpataruhascha, Kripasindhuve evacha, Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namah, Anantakoti Vaishnavindu Ki Jai, Shri Shri Radha Kunja Vihari Bhagwan Ki Jai, Shri Jai Krishna Prabhu Ji Ki Jai. Glories to all the devotees. Glories to all the devotees, assembled devotees. Hare Krishna, Hare Bol. Okay, so can I leave Prabhu? Yes, Prabhu Ji. Okay, thank you, Prabhu Ji. Hare Krishna, Hare Bol. Hare Krishna.